फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ ठीक होंगे। फ्रेंड्स, मैं आपके सामने आज लाई हूँ काली चाय की रेसिपी, जो आपको बहुत ही पसंद आएगी और कितना भी गले में दर्द हो, खराश हो, सब दूर कर देगी। मिनटों में एकदम जादू सा काम करती है ये चाय। तो चाय बनाने के लिए मैं ली हूँ लौंग, छोटी इलायची, तेज़पत्ता, अदरक, गुड़, काली मिर्च और दालचीनी। और मैं 2 टिप्स और बताऊँगी, 2 चीज़ और डालूँगी इसमें। अभी चाय बनाते समय मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड, ज़रूर बनाइएगा, पिएगा। सर्दियों का मौसम है, तो ज़रूर से सर्दी बुखार जुखाम कुछ भी रहता है, हमारे गले में दर्द रहता है, खांसी रहती है, तो ज़रूर ये बनाइए। और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा कारगर करती है। दवा से भी ज़्यादा आराम इस चाय से मिलेगा हमें। तो आज मुझे सर्दी हुआ है, तो मुझे याद आया, तो मैं आपको भी सोचिए अपने फ्रेंड्स को भी मैं शेयर कर दूँ ये वीडियो। मेरे साथ साथ भी जिसको भी तकलीफ़ हो गले का या सर्दी कुछ भी हो, तो सबको आराम मिले। तो गला मेरा बैठा है ऐसा आपको पता चल रहा होगा। तो जो मेरे वीडियो मेरे फ्रेंड देखते हैं, अगर मेरे चैनल पे वो नए हैं तो ज़रूर प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरा पूरा वीडियो देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चाय को बनाना स्टार्ट करते हैं। कैसे बनाते हैं हम? तो पहले मैं क्या करूँगी, अपने काली मिर्च और दालचीनी सबको मैं अच्छे से एक ही बर्तन में कूट लूँगी, अदरक उदरक को सब। तो इसको मैं कूट लेती हूँ और मैं चाय बना के आपको दिखाती हूँ। हम एक बर्तन चढ़ाएँगे। सबसे पहले हम उसमें पानी डालेंगे। जितना चाय आपको बनाना आप उसी हिसाब से पानी ऐड कर सकते हो। और इसके बाद मैं उसमें डालूंगी अजवाइन। अजवाइन को पहले हम पका लेंगे। करीब 1 चम्मच में अजवाइन उसमें ऐड कर रही हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स हम उसमें डाल देंगे नमक। नमक जो हम बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छा फ़ायदा करता है। नमक का जो गले का जो खराश रहती है बहुत ही अच्छे से दूर कर देता है। तो इसको हम अच्छे से पहले खौलने देंगे। बाकी इंग्रेडिएंट जो हम अपना बाद में डालेंगे। अजवाइन नमक हमारा जो है बहुत अच्छे से खौल चुका, देख सकते हैं। इसका कलर देखिए येलो हो गया है, हल्का हल्का देख सकते हैं। जब इसी कलर का इसी स्टेज पे हो जाता है तो हम इसमें डाल देंगे अपना तेज़पत्ता, कूटी हुई अदरक डाल देंगे साथ में ही। अदरक को अच्छे से कूट लेंगे। और जो हम बताए थे काली मिर्च, सबको हम अच्छे से बढ़िया से कूट लेंगे। दरदरा है, मस्त एकदम फ्लेवर लाएगा। तो इसको हम ज़्यादातर कोशिश करें दरदरा ही रहे, तब बढ़िया लगता है ज़्यादा। उसका जो फ्लेवर है बहुत अच्छा। हम इसके साथ में ही गुड़ डाल देंगे। ये गांव का गुड़ है, थोड़ा एकदम चिपक रहा है। गुड़ को हम अच्छे से पका लेंगे चाय में। ज़रूर बनाइएगा, इस सर्दियों का मौसम है फ्रेंड्स। बच्चे बड़े कोई भी इस चाय का सेवन कर सकते हैं। सबको फ़ायदा रहेगा इस चाय से, कोई भी इसको पी सकता है। अब इसको हम अच्छे से खौलाएंगे। चाय जो हमारी है अच्छे से पक चुकी है। अभी थोड़ा सा कसर बाकी है इसमें, तो ये भी 4-5 मिनट में और पकाऊंगी। इसको एकदम स्लो आंच पे पका रही हूँ। अब जाके इसमें मैं लास्ट में डालूंगी चाय पत्ती। चाय पत्ती हम लास्ट में डालेंगे। तो आप भी अगर ऐसा ट्राई करें तो बना के पिएगा, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर, बहुत ही अच्छा लगता है। दूध वाली चाय से भी बेहतर है काली चाय लगेगी, आपको पसंद जरूर आएगी। तभी हम पकाएंगे स्लो आंच पे। हमारी तैयार हो गया। हम 1 कप में इसको निकाल लेंगे। देखिए बहुत ही बेहतरीन चाय बनी है, बहुत ही पसंद आएगी फ्रेंड। देखिए गुड़ की चाय एकदम गांव का फ्लेवर लाएगी, एकदम गांव की जैसे बनी है। तो ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा, पिएगा और बताइएगा कैसी बनी है। आपसे ऐसे मिलते हैं नए नए रेसिपी के साथ, नए नए वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए आप सबको बाय बाय।